वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम अहमद सुल्तानी है। अहमद सुल्तानी, आपका पहला टेस्ट है। यस। अच्छा, एक क्वेश्चन भी आपसे पूछना है। आप हमें ये बताएं कि कंप्यूटर को किसने इन्वेंट किया? चार्ल्स बेबेज। ठीक है, शाबाश। स्टार्ट करें। अहमद सुल्तानी बेटा, स्कोर है आपका 33। स्कोर कम ही है, इस हिसाब से आपके 40, 30 से ज़्यादा, 40 से कम। तो आपको 25 में से 15 नंबर दिए जा रहे हैं। थैंक यू।